रुपये मिल जाता खत्म है ना बात। 10 रुपये में तू 10 टाइम खाएगा ना, 10-15 टाइम खाएगा ना। बाप रे, ये दिन में कितनी बार खाने का? नहीं, इसको नींद आता रहेगा तो। इसको तो बहुत आता है। ये बहुत पढ़ाई करता है, इसलिए इसको नींद आते रहता है रात को। अच्छा है ना पढ़ाई। उसको नींद आता है, इसलिए उसको कॉफी पीने का, कॉफी। आप उसको खिलाओ थोड़ा। खिलाओ थोड़ा। आप खाते हो नॉनवेज, खाते हो ना नॉनवेज? नॉनवेज हाँ, खाते हो ना सब? वाह, नॉनवेज नॉनवेज तो पहला ना सब सही है ना।